Hello guys, welcome back to my channel. I am Muskan and I hope you all are safe and doing great. So if you are watching my video for the first time, please take a moment to subscribe my channel and don't forget to hit the bell icon for my videos prior notification. तो गाइज आज की वीडियो किस टॉपिक पे होने वाली है वो आपको वीडियो की थंबनेल और टाइटल देख के समझ आ गया होगा. सो यस गाइज, एमिरेट्स एयरलाइन फ्रेशर्स कैबिन क्रू की हायरिंग कर रही है. फ्रेशर एंड एक्सपीरियंस दोनों की ही हायरिंग कर रही है. सो उनकी क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड कैसे उस एयरलाइन के लिए अप्लाई करना है आपको आज की वीडियो में वो सारी चीज़ें इन डिटेल बताऊंगी. सो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा. सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स स्टार्ट विद द वीडियो. सबसे पहले मैं रिक्वायरमेंट और जो उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उससे वीडियो को स्टार्ट करूंगी. सो यहाँ पे इन्होंने लिखा है देयर आर फ्यू क्वालिटीज विच विल मेक यू स्टैंड आउट. नेमली यू विल बी पॉजिटिव, कॉन्फिडेंट, फ्लेक्सिबल, फ्रेंडली एंड वेरी कीन टू हेल्प अदर्स. हियर आर द अदर थिंग्स वी लुक फॉर इन आवर कैंडिडेट्स. सो एटलीस्ट 21 ईयर्स ऑफ एज एट द टाइम ऑफ ज्वाइनिंग. सो जब आप ज्वाइन करते हैं एमिरेट्स को, जिस टाइम पे आप ज्वाइन करेंगे उस टाइम पे आपकी मिनिमम एज एटलीस्ट 21 की होनी चाहिए. आपकी जो रीच होनी चाहिए जब आपको हाइट के लिए, आपके जो टिप टोज पे आप खड़े होके आपकी जो रीच होनी चाहिए वो 212 सेंटीमीटर्स की होनी चाहिए वाइल ऑन स्टैंडिंग ऑन टिप टोज. एंड मिनिमम हाइट आपकी 160 सेंटीमीटर्स है. हाई स्कूल की बात करें, जो आपकी मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो आपकी हाई स्कूल है, विच मीन्स कि आपकी 12th कंप्लीट होनी चाहिए. एंड देन यहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट आपकी लैंग्वेज को लेके, दैट इज़ योर फ्लुएंसी इन इंग्लिश, फ्लुएंसी इन इंग्लिश एंड रिटर्न एंड स्पोकन. तो आपके इंग्लिश में बोलने और लिखने दोनों में ही फ्लुएंसी अच्छी होनी चाहिए. ना ये कुछ रिक्वायरमेंट्स है जो सारी ही एयरलाइन की होती हैं, इवन डोमेस्टिक में भी. नो विजिबल टैटू वाइल यू आर इन एमिरेट्स कैबिन क्रू यूनिफॉर्म. कॉस्मेटिक एंड बैंडेज कवरिंग्स आर नॉट अलाउड. तो आपकी बॉडी पे कोई भी टैटू नहीं होना चाहिए जब आप एमिरेट्स के कैबिन क्रू यूनिफॉर्म में होते हो. एंड इंटरव्यू के टाइम पे कोई भी कवरिंग या फिर बैंडेज, अगर आपको कोई टैटू है या फिर स्कार है, तो कोई भी चीज़ें अलाउ नहीं है. सपोज आप उसको कंसील करके जाते हो तो ये सारी चीज़ें अलाउड नहीं है, आप उसको नहीं कर सकते हो. कैन अडेप्ट टू न्यू पीपल, न्यू प्लेसेस एंड न्यू सिचुएशन. सो आप आपके अंदर ये एबिलिटी होनी चाहिए कि आप नई जगह में भी अडेप्ट कर सको, नए लोगों के साथ भी ईजिली मिक्सअप हो सको एंड नई नई सिचुएशंस को भी आप हैंडल कर सको. Physically fit for this demanding role with a healthy body mass index. So this is your BMI, which is quite same like it is proportionate to your height. So आपको height और weight के according आपका BMI आता है and आप physically fit होने चाहिए. So ये कुछ requirements हैं जो एमिरेट्स ने अपने कैबिन क्रू के लिए मांगी हैं. यहाँ पे इन्होंने ये सारी चीज़ें बता दी कि क्या क्या चीज़ें उनकी रिक्वायरमेंट है. नाउ इसके नीचे आपको रजिस्टर नाउ का होगा, आपको रजिस्टर करना है. देन यू हैव टू क्रिएट योर अकाउंट. आपको साइन इन करना है, तो साइन इन के लिए यू हैव टू फर्स्ट क्रिएट योर अकाउंट, जिसमें आपको क्रिएट करने के बाद आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालनी है, या लाइक योर नेम, योर एड्रेस, ऑल दीज इन्फॉर्मेशंस कि आपकी क्या हाइट है, क्या वेट है एंड ऑल दिस इन्फॉर्मेशन. देन आपको आपका CV अपलोड करना है वहाँ पर. एंड देन यहाँ पर आपका ग्रुप असेसमेंट है. यहाँ पे जो राउंड्स दे रखे हैं कि फर्स्ट आपका CV एंड रिव्यू एंड इवैल्यूएशन होगा. सो यहाँ पे लिखा है योर रिज्यूमे गिव अस द इन्फॉर्मेशन ऑन योर एक्सपीरियंस एंड बैकग्राउंड रिलेवेंट टू आवर रिक्रूटमेंट प्रोसेस. सो ये अगर आपका शॉर्ट लिस्ट हो जाता है, देन आपको जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स विल हैव द अपॉर्चुनिटी टू शो केस टीम वर्क स्किल्स, कोलैबोरेशन एंड कम्युनिकेशन. तो जो नेक्स्ट आपका राउंड होगा दैट इज़ योर ग्रुप असेसमेंट, जो आपका ग्रुप होगा. After that, your height and reach assessment. Safety comes first. Passing the evaluation ensures that safety standards are met. So आपकी यही सब heights and all ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी. उसके बाद your online English language assessment and behavioral questionnaires. So successful candidates will complete a short web-based English test designed to evaluate English language proficiency as well as personality profiling online questionnaire. So आपका एक टेस्ट होगा, उसके बाद उसमें आपकी सारी इंग्लिश देखी जाएगी एंड पर्सनल क्वेश्चनरीज कुछ भी की भी जा सकती हैं आपसे, जस्ट टू चेक योर कम्युनिकेशन स्किल्स. then comes your final interview. If you were successfully through the language assessment, you will have your online interview schedule. So ये जो होगा आपका ऑनलाइन स्केड्यूल होगा, जो कि आपका फाइनल होगा, जिसमें आपके 1 by लाइक जो भी होता है फेस टू फेस आपसे वो क्वेश्चंस करेंगे. एंड या इन्होंने यहाँ पर एक और चीज़ दे रखी है. अगर बाई चांस आप फर्स्ट राउंड के लिए सिलेक्ट होते हैं, आपको बुलाते हैं इंटरव्यू के लिए, सो आपको कैसे जाना है. सो मैं यहाँ पे एक पिक्चर्स अटैच कर दूँगी कि आपको कैसे जाना है. आपके नीटली टाइड बैक होना चाहिए, मतलब आपका जो हेयर होता है वो एकदम नीटली टाई होना चाहिए. फेस विथ फुल मेकअप. ड्रेस कोड है आपका बिजनेस अटायर, दैट कम्स योर कोट, स्कर्ट या फिर शर्ट. एंड शूज़ में आपको यू हैव टू वेयर हील्स. एंड फॉर बॉयज़ ऑल्सो आई विल अटैच द पिक्चर
सो दैट आपको एक आइडिया मिल जाए। हेयर नीटली प्रेजेंटेड, क्लीन शेव, सूट स्मार्ट बिजनेस अटायर, शूज़ आपके फॉर्मल वर्क शूज़ होने चाहिए। सो गाइज यही है एमिरेट्स का जो भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा, जो से आपको इंटरव्यू देना है, कैसे आपको इसके लिए अप्लाई करना है। बहुत ही ईजी है अप्लाई करना। मेक श्योर कि आप अपना CV अच्छे से बनाएं। एंड या गाइज, सो अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। गो एंड अप्लाई नाउ, बिकॉज ये फ्रेशर्स एंड एक्सपीरियंस दोनों की ही हायरिंग कर रहे हैं। सो प्लीज़ गो एंड अप्लाई फॉर दिस पोजीशन. So guys, this is all for today. I hope you guys like this video and find this video helpful and informative. If yes, then do like and share this video. Share it with your friends and family who wants to become cabin crew. And if you want to ask anything else, please feel free and comment down in the comment section, or you can message me on Instagram. So my Instagram handle is given over there. You can just directly message me over there. I will for sure reply to your message. So guys, this is all for today. I will see you guys in the next video. Till then, bye, take care, bye bye.